नमस्कार, आप लोग का बहुत स्वागत है मेरे YouTube चैनल में। तो दोस्तों, आज हम लोग आ गए हैं इंडिया एम्बेसी में, जो क्रोशिया में जागरेब में रहता है। तो यहाँ कुछ प्रोग्राम है, ठीक है, आप लोग देखिए, हम लोग यहाँ पे इकट्ठा हुए हैं। तो आज का प्रोग्राम जो है उसको हम सेलिब्रेट करेंगे, यहाँ का आज़ादी का 75वां स्वतंत्रता दिवस। तो दोस्तों, आज हम आप लोग को दिखाएंगे कि यहाँ पे कितने लोग आए हैं और क्या प्रोग्राम है। तो आप मेरे पीछे देख सकते हो, बहुत से सारे ऐसे बंदे इंडिया वाले आए हैं जो सेलिब्रेट करने के लिए, ठीक है। तो देखिए, तो दोस्तों, हाँ, आज हम लोग आए हैं इंडिया एम्बेसी में, बड़ा सा प्रोग्राम है, उसको आज अटेंड करेंगे, उसके बाद चलेंगे। तो आपको दिखाता हूँ मैं आज का प्रोग्राम एम्बेसी में। हमारी केरामिका टीम जो आज इंडियन एम्बेसी में बैठी है, आज प्रोग्राम है यहाँ का, तो थोड़ा अटेंड करेंगे, फिर उसके बाद चलेंगे यहाँ से। तो इंडिया का इंडिपेंडेंट है आज 75वां मना रहे हम लोग, और बाकी लोग यहाँ के हैं। प्रोग्राम अच्छा है, पवन इधर तब बैठा है, टोटली हम आदमी आए हैं यहाँ पे। आज दोस्तों, अभी ध्वजारोहण होगा, इसलिए सभी हम लोग खड़े होके प्रोग्राम में तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। तो अभी ध्वजारोहण होगा, उसका इंतज़ार कर रहे हैं। देखिए, जय है भारत भाग्य विधाता, पंजाब सिंध गुजरात मराठा, द्राविड उचिकल बंग बिंद हिमाचल यमुना गंगा, यम तब तिरंगा तब शुभ शुभ नामे जागे, तब शुभ आशीष मांगे, तब जय गाता गढ़ मन नायक, जय है भारत भाग्य विधाता, जय है जय है जय है जय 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 भारत माता के जय, भारत माता के जय, वंदे मातरम। आगे बैठो, तो हमारा झंडा फड़ गया, ध्वजारोहण हो गया है। अभी लोग फंक्शन का प्रोग्राम कर रहे हैं, थोड़ा धूप है, और उसके बाद देखते हैं प्रोग्राम क्या होता है यहाँ पे। ये हमारे तो ध्वजारोहण के बाद ये भी प्रोग्राम है, तो
थोड़ा हमारे जो यहाँ के चीफ हैं बातें करेंगे। Happy Independence Day, and this is a special Independence Day, a golden 12th March in 1930, Mahatma Gandhi started the non-cooperation movement by undertaking the Dandi March to make salt against the Britishers, and that was the kind of a beginning when British started considering to leave the country. So 12th March is a very important resolve day, and that's why Prime Minister Modi launched this Azadi Ka Amrit Mahotsav from 12th March this year, which also marks 75 weeks before the actual 75th anniversary, which will be next year. So we are in a process, and I'm very happy that we are beginning in this embassy with all of you. Look forward to receiving all kind of ideas from you to celebrate this in Croatia. And I'm very happy to also share with you that yesterday evening, the iconic Meštrović Pavilion was lit in tricolor, and this will be the case today also. So I would welcome all of you to go in the evening today after 9 o'clock to Meštrović Pavilion. And yesterday night at midnight India time, that is 8:30 here, Foreign Minister Radman had actually tweeted a very happy Independence Day to people of India. That's awesome. So let me read out the message from the President who had addressed the nation yesterday on the eve of Independence Day. And this is a very important message, because this has a glimpse of what to expect in next 2 years and next 25 years as we move towards 100 years of independence celebration. I think I will be audible, so I will read without the My dear friends of people in rural regions, the psychological distance between the urban and the rural is now much less as compared to past. After all, India lives in the villages, which cannot be allowed to lag behind in development. That is why special campaigns, including the Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi, are being implemented for the welfare of all. Establish a relationship with rivers and mountains, birds and animals. Nature reveals its secrets. Let us live, resolve to listen to this message of Gandhiji and also to make sense. मैं सभी प्रवासी भारतीयों की प्रशंसा करता हूँ। उन्होंने जिस देश में भी घर बसाया, वहाँ अपनी मातृभूमि की छवि को उज्जवल बनाए रखा। मैं एक बार फिर आप सभी को भारत की 75वें स्वतंत्रता दिवस की पूर्व संध्या पर बधाई देता हूँ। यह वर्ष का मनाते हुए मेरा हृदय सहनशील आजादी के शताब्दी वर्ष 2047 को सशक्त, समृद्ध और शांतिपूर्ण भारत की परिकल्पना से भरा हुआ। मैं यह मंगल कामना करता हूँ कि हमारे सभी देशवासी कोविड महामारी के प्रकोप से मुक्त हों तथा सुख और समृद्धि के मार्ग पर आगे बढ़ें। एक बार पुनः आप सभी को मेरी शुभकामनाएं। सभी को सादर नमस्कार और आदरणीय राजदूत महोदय का बहुत बहुत आभार कि उनके नेतृत्व में एक बार फिर इस कोविड के बाद हमारे राजदूतावास की ये बगिया हरी भरी दिखाई दे रही है और हम आज आजादी का अपना जो 75वीं वर्षगांठ है आजादी का अमृत महोत्सव बनाने के लिए यहाँ एकजुट हुए हैं। भारतीय दूतावास जागरेब क्रोएशिया और भारत विद्या विभाग जागरेब विश्वविद्यालय क्रोएशिया की है जो आज की इस शुभ वेला में सांस्कृतिक कार्यक्रम प्रस्तुत करेंगे। लेकिन इस सांस्कृतिक कार्यक्रम को प्रस्तुत करने से पहले सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ कि याद आती हैं दो पंक्तियां हिंदी की, हिमाद्रि तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती स्वयं प्रभा समुज्वला स्वतंत्रता पुकारती, और वो पुकारती हुई स्वतंत्रता आज 75वें वर्ष में प्रवेश कर चुकी है। ये हमारे लिए बहुत सौभाग्य का विषय है।
माननीय राजदूत महोदय ने जो हमारे सम्मुख देश से संदेश यहाँ पढ़ा, उसे सुनने के बाद मुझे गिरिजा कुमार माथुर की वो दो पंक्तियां याद आती हैं जो उन्होंने 15 अगस्त 1947 की शाम लिखी थी। आज जीत की रात पहरुए सावधान रहना, आज जीत की रात पहरुए सावधान रहना, खुले देश के द्वार अचल दीपक समान रहना। तो मुझे लगता है कि हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने जो संदेश हमारे देश को दिया है और देश के माध्यम से पूरी दुनिया में बसे हुए भारतवासियों और भारत से प्रेम करने वाले लोगों को दिया है, शायद ये संदेश जागरूकता का है, ये संदेश सफलता और उन्नति की ओर बढ़ने का है। और हम बहुत धन्यवाद ज्ञापित करते हैं माननीय राजदूत महोदय का कि उनके नेतृत्व में लगातार भारत और क्रोएशिया के संबंध सुदृढ़ और मजबूत हो रहे हैं।